अच्छा दोस्तों, अभी देख लो ये फर्श भी कर दिया। ठीक है, अब बस अभी ये जगह है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, तो इसके भी जुगाड़ लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपकी टैंकी भी लीक कर रही है तो पहले आपको उसे इस तरह साफ़ करना होगा चारों कोनों से। ठीक है, अब ये जो कलक है इसको इसके ऊपर मैंने तेज़ाब भी डाला, आप देख सकते हैं, लेकिन ये नहीं मिट रहा। अब मेरी ये जो टैंकी है इससे जो लीक आ रहा है वो यहाँ से नीचे भी जा रहा है और उस तरफ भी जा रहा है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये जो जिस तरह भी आपको साफ नज़र आ रहा है, इसके ऊपर मैंने कितने घंटे लगाए और इससे कितना कचरा निकाला। ये एक थैली, ये दो, ये तीन, ये इससे मैंने ये कचरा निकाला। ठीक है, मैंने साफ़ करने के लिए ये भी यूज़ किया, ये भी यूज़ किया, तेज़ाब भी यूज़ की। फिर आखिर में जो पानी वहाँ से नहीं निकल रहा था उसको मैंने इस स्पंज के ऊपर से मैंने इसको निचोड़ के यहाँ पे डाल दिया। अभी ये टैंकी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ भी दरारें पड़ी है, ये जिम निकला है यहाँ से पानी। ठीक है, ये सारा ठीक है, और इस तरफ बाहर भी निकल रहा है। ये नीचे वहाँ से भी पानी टपक रहा है। तो भी इसके लिए हम सोल्यूशन हमने बनाया है। ये जब खुश्क हो जाए वो सोल्यूशन हम लगाएंगे इसके ऊपर, फिर अंदर और बाहर दोनों जगह से सीमेंट भी लगाएंगे। सीमेंट का वो ब्रश के साथ हम करेंगे। ये एक किस्म का मिक्सचर मैंने ये बनाया है। ये पेट्रोल में लेके आया हूँ, ये सीमेंट और ये पानी। अब इस बाल्टी में मैं इंशाल्लाह ये पेट्रोल और सीमेंट का मिक्सचर बनाऊंगा। उससे पहले टैंकी पर मैं ब्रश के साथ ये मिक्सचर लगाऊंगा। जब ये मिक्सचर लगा लूँ, दीवार गीली हो जाएगी, उसके बाद सीधा मैं इसको अप्लाई करूंगा। एक कोट इसका देके मैं इसको कुछ घंटे खुश्क होने के लिए छोड़ दूंगा। अभी इसमें मैंने सीमेंट भी डाल दिया और पेट्रोल का वाइट पाउडर भी डाल दिया। अब इसको मिक्स करूंगा मैं। अभी इसको ये मैं सीमेंट लगा रहा हूँ, सीमेंट और जो मिक्सचर मैंने बनाया। लेकिन मुझसे गलती ये हो गई कि ये इसमें पानी बहुत ज़्यादा हो गया। तो अब इसको एक हाथ में ऐसे ही लगा रहा हूँ, थोड़ा पानी कम हो जाए फिर इसको मैं गाढ़ा करूँगा। तो इसके ऊपर एक दो हाथ में और करूँगा इस तरह। ये भी ठीक नहीं हुआ, इसको मैं ठीक करूँगा। तो ये गलती आप मत करना कि इसमें पानी ज़्यादा मत डालना। अच्छा दोस्तों, इसको ये जो पहला हाथ मैंने दिया इसको 3 घंटे हो गए। ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ से अभी भी ये खुश्क है, खुश्क नहीं हुआ क्योंकि यहाँ शायद धूप नहीं पड़ी। लेकिन अभी इसको एक हाथ में और लगाऊंगा और मैं इसको और गाढ़ा किया मैंने। ठीक है, ठीक है,
अब इसके बाद मैं एक और काम करूँगा जब ये हाथ ख़त्म हो जाए। ये जो जगह है मेरी, ये वाली, शायद अगर आपने शुरू में गौर किया हो, ये हाथ थोड़े क्रैक से थे, फिर मैंने इसको हैमर के साथ थोड़ा खुरदरा भी किया। तो यहाँ पर जो इस बाल्टी के आखिर में जो सीमेंट बच जाता है, यहाँ पर वो मैं पैच भी लगा लूँगा दोबारा। लेकिन ये हाथ आप देखो ये कितना गाढ़ा आ रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि दूसरा हाथ कंप्लीट हो गया, दूसरा कोट। आप ऑलरेडी देख सकते हो फ़र्क, ठीक है। ये आप देख लो कितना प्यारा हुआ। और ये जो कोने हैं, कॉर्नर्स, इसको भी मैंने कर दिया। अब ये जो जगह है, जो फर्श है, उसको मैं कवर करूँगा। फिर उसको अभी मैं जाके फिर आराम से लेटकर इसको मैं शाम को देखूँगा। शाम को वापस आकर एक दफ़ा फिर इसके ऊपर शक्ल लगाऊंगा। शायद एक कोट और दे दूँ, शायद कल दे दूँ या शायद ना दूँ, तो उसका पता चल मुझे शाम को चलेगा। अच्छा दोस्तों, अभी देख लो ये फर्श भी कर दिया, ठीक है। अब बस अभी ये जगह है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, तो इसके भी जुगाड़ लगाते हैं।